हाय एवरीवन, क्या आप भी उनमें से एक है जो रात को या दिन में ऐसे टीथ को ग्राइंड करते रहते हो? तो इसको टीथ क्लेंजिंग बोलते हैं। ये क्यों होता है? मेजरली ये स्ट्रेस इंड्यूस होता है और ये बच्चों से लेके बूढ़े तक सारे एज ग्रुप में देखने को मिलता है। अभी ये कैसे आपके दांत को नुकसान करता है? टीथ ग्राइंड होने के कारण धीरे धीरे आपके दांत सेंसिटिव होने लगते हैं एंड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम दांत छोटे हो जाते हैं, तो खाने में भी दिक्कत शुरू हो जाती है। अभी इसको कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है? ऑब्वियसली स्ट्रेस लेवल कम होगा तो टीथ ग्राइंडिंग भी कम हो जाएगा, बट दांत को जो नुकसान हो रहा है उसको इमीडिएट बेसिस पर अगर हमें स्टॉप करना है तो उसका बेस्ट सॉल्यूशन है नाइट गार्ड, जो आपको रात को पहन के सो जाना है, सुबह उठ के निकाल देना है। थैंक यू।